स्कॉटलैंड का ओवरटाउन ब्रिज एक रहस्यमयी जगह है जहाँ कुत्तों के अजीब व्यवहार ने दशकों से लोगों को हैरान कर रखा है। 1950 के दशक से सैकड़ों कुत्तों ने इस पुल से छलांग लगाई है, जो 50 फीट की ऊंचाई से उनकी दुखद मौत का कारण बना। स्थानीय लोगों के बीच इस घटना को लेकर कई कहानियां प्रचलित हैं। कुछ इसे ओवरटाउन की भूतिया सफेद महिला जैसी अलौकिक शक्तियों का नतीजा मानते हैं, तो कुछ 1974 की एक भयावह घटना से जोड़ते हैं, जब एक पिता ने अपने बच्चे को इसी जगह से फेंक दिया था। लेकिन विशेषज्ञों का कहना है कि कुत्ते दरअसल पुल की अनोखी संरचना से भ्रमित हो जाते हैं और नीचे से आ रही जंगली जानवरों की गंध उन्हें छलांग लगाने पर मजबूर कर देती है। यह रहस्य आज भी अनसुलझा है। अगर आप कभी इस ब्रिज पर जाएं, तो अपने प्यारे साथी को सुरक्षित रखने के लिए उसे पट्टे से जरूर बांधें। कौन जानता है अगला शिकार कौन हो सकता है।